प्यारे बच्चों, देखो एक्लेयर्स टॉफी। एक्लेयर्स टॉफी को हिंदी में एक्लेयर टॉफी कहते हैं। इसके अंदर चॉकलेट भरी होती है। ये है एक्लेयर्स टॉफी, एक्लेयर टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो एल्पेनलीबे टॉफी। एल्पेनलीबे टॉफी को हिंदी में अल्पेनलीबे टॉफी कहते हैं। ये क्रीमी और मीठी होती है। एल्पेनलीबे टॉफी, एल्पेनलीबे टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो मेलोडी टॉफी। मेलोडी टॉफी को हिंदी में मेलोडी टॉफी कहते हैं। इसके अंदर चॉकलेट होती है। ये है मेलोडी टॉफी, मेलोडी टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो पल्स टॉफी। पल्स टॉफी को हिंदी में पल्स टॉफी कहते हैं। इसके अंदर खट्टा मसाला होता है। ये है पल्स टॉफी, पल्स टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो किस्मी टॉफी। किस्मी टॉफी को हिंदी में किस्मी टॉफी कहते हैं। ये च्यूइंग और मीठी होती है। किस्मी टॉफी, किस्मी टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो बाइट टॉफी। मैंगो बाइट टॉफी को हिंदी में मैंगो बाइट टॉफी कहते हैं। यह आम के स्वाद की होती है। ये है मैंगो बाइट टॉफी, मैंगो बाइट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी बाइट टॉफी। कॉफी बाइट टॉफी को हिंदी में कॉफी बाइट टॉफी कहते हैं। इसमें कॉफी का स्वाद होता है। ये है कॉफी बाइट टॉफी, कॉफी बाइट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो लैक्टो किंग टॉफी। लैक्टो किंग टॉफी को हिंदी में लैक्टो किंग टॉफी कहते हैं। ये दूध के स्वाद की होती है। ये है लैक्टो किंग टॉफी, लैक्टो किंग टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो पेन पासन टॉफी। पेन पासन टॉफी को हिंदी में पान पसंद टॉफी कहते हैं। इसका स्वाद पान जैसा होता है। पान पसंद टॉफी, पान पसंद टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो मजेलो टॉफी। मजेलो टॉफी को हिंदी में मेजेलो टॉफी कहते हैं। ये फल के स्वाद की होती है। ये है मजेलो टॉफी, मजेलो टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो कैंडीमैन टॉफी। कैंडीमैन टॉफी को हिंदी में कैंडीमैन टॉफी कहते हैं। ये कई फ्लेवर में मिलती है। ये है कैंडीमैन टॉफी, कैंडीमैन टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो सेंटर फ्रूट टॉफी। सेंटर फ्रूट टॉफी को हिंदी में सेंटर फ्रूट टॉफी कहते हैं। इसके अंदर जूस भरा होता है। ये है सेंटर फ्रूट टॉफी, सेंटर फ्रूट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो सेंटर फ्रेश टॉफी। सेंटर फ्रेश टॉफी को हिंदी में सेंटर फ्रेश टॉफी कहते हैं। ये मुंह को ताज़ा करती है। ये है सेंटर फ्रेश टॉफी, सेंटर फ्रेश टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो किस्मी टॉफी। किस्मी टॉफी को हिंदी में किस्मी टॉफी कहते हैं। ये मीठी और स्वादिष्ट होती है। ये है किस्मी टॉफी, किस्मी टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो इमली टॉफी। इमली टॉफी को हिंदी में इमली टॉफी कहते हैं। ये खट्टी मीठी होती है। ये है इमली टॉफी, इमली टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो मिंट टॉफी। मिंट टॉफी को हिंदी में पुदीना टॉफी कहते हैं। ये ठंडक देती है। ये है मिंट टॉफी, पुदीना टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो फ्रूट टॉफी। फ्रूट टॉफी को हिंदी में फ्रूट टॉफी कहते हैं। ये अलग अलग फलों के स्वाद की होती है। ये है फ्रूट टॉफी, फ्रूट टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो टॉफीचू टॉफी। टॉफीचू टॉफी को हिंदी में टॉफीचू टॉफी कहते हैं। ये चबाने में मजेदार होती है। ये है टॉफीचू टॉफी, टॉफीचू टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो बिग बाबुल टॉफी। बिग बाबुल टॉफी को हिंदी में बिग बाबुल टॉफी कहते हैं। ये च्यूइंग टॉफी होती है। ये है बिग बाबुल टॉफी, बिग बाबुल टॉफी। प्यारे बच्चों, देखो बूमर टॉफी। बूमर टॉफी को हिंदी में बूमर टॉफी कहते हैं। ये च्यूइंग गम जैसी होती है। बूमर टॉफी, बूमर टॉफी। प्यारे बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।